एवरीवन, आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। होप सो आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज का टॉपिक हमारा है एफ। आज हम एफ का साउंड रीड करेंगे और उससे पहले जितना भी किया है उसकी मैंने एक रिवीजन, एक रिकैप वीडियो बनाई है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूँगी। आप एक बार फिर भी मेरे चैनल पे जाकर सारे वीडियोस को एक बार देख सकते हैं। चलिए क्लास आज स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है एफ, साउंड ऑफ एफ। एफ का साउंड क्या होता है? फ। मेरे साथ बोलेंगे फ, एफ, फ, एफ, फ। यस, इसके साथ की पिक्चर लाइक फिश, फिश। एफ का साउंड क्या है? फ, एफ, फ, फिश। मेरे साथ रिपीट करेंगे एफ, फ, फिश। वेरी गुड। नेक्स्ट फैन। वेरी गुड, जो ऊपर चलता है ना फैन, वही वाला फैन। एफ, फैन, एफ, फैन। वेरी गुड। चलो अब नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा? फ्लावर। वेरी गुड। एफ, फ्लावर। मेरे साथ रिपीट करेंगे एफ, फ्लावर। नेक्स्ट फ्रूट्स। वाओ, यम्मी फ्रूट्स। अब फ्रूट्स में क्या होता है? बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं लाइक ग्रेप्स हो गया, एप्पल, मैंगो, बनाना, ये सब कुछ। उस सारे ग्रुप को क्या बोलेंगे? फ्रूट्स। तो एफ, फ्रूट, एफ, फ्रूट। वेरी गुड। एक बार दोबारा से रिपीट करेंगे और सारा रिपीट करेंगे दोबारा से। चलो एफ, फिश। मेरे साथ रिपीट करेंगे एफ, फिश, एफ, फैन, एफ, फैन, एफ, फ्लावर, एफ, फ्लावर, एफ, फ्रूट, एफ, फ्रूट। वेरी गुड। अच्छे से पढ़ें, अच्छे से रिपीट करें। नहीं समझ में आता है बारी बारी वीडियो को चलाएं, बारी बारी रिपीट करें। हम आपके लिए यही हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।